Hi, I'm David Singh Raut and you are watching DWR Bharat Vlog YouTube channel. आज मैं वीडियो स्टार्ट आगे बढ़ाने से पहले अगेन आई टेल यू वन थिंग जो मैं ऑलवेज कहता हूं, जब भी दवाई लें ब्रांडेड लें, किसी भी मेडिकल शॉप में जाते हैं लुटे ना, सीधे बोलिए भैया ब्रांडेड दवाइयाँ चाहिए, अदरवाइज मैं लौटा दूंगी या लौटा दूंगा, जो भी है, ठीक है। तो गाइस आज का जो टॉपिक है अगेन कफ सिरप, ब्रांडेड कफ सिरप। मैं कोई लोकल दवाइयों का मैं ऐड नहीं करता, क्योंकि जब कोई पैसा खर्च करता है किसी प्रॉब्लम लेकर, जब दुख तकलीफ होता है किसी को, तो पैसे खर्च जब करते हैं तो उसका रिजल्ट मिलना चाहिए। ना मिले तो ऐसे लोगों को तो पाप लगेगा ही जो उल्टा सीधा दवाइयां बेच देते हैं। बट हमें भी थोड़ा यार एक्टिव होना चाहिए, आंखें खुली रखनी चाहिए, कान खुले रखने चाहिए, ताकि थोड़ा बहुत नॉलेज हो। सो गाइस लेट्स मूव। आज का जो टॉपिक है कफ सिरप, अगेन ब्रांडेड कफ सिरप, और उस ब्रांडेड कफ सिरप में है, ब्रांड का नेम है झंडू। ये रहा, दिस इज ब्रांड नेम। और इस जो ये झंडू कंपनी नेम है, ये ब्रांडेड है, और इसका जो एमआरपी है वो है 90 रुपीज, 90 रुपए, यस। और 90 रुपए में आपको जो कफ सिरप मिलेगा, किसी भी तरह का अगर खांसी हो, यहाँ पे लिखा हुआ है तुरंत और लंबी राहत, बिना सुस्ती राहत, हर किस्म की खांसी के लिए आप ये ले सकते हैं। इसमें आयुर्वेदिक ये कफ सिरप है, जिसमें जिंजर, लौंग, बहुत सारी चीजें ऐसी मिली हुई है जो बहुत ही फायदेमंद देगा। और आज के लिए ही ज्यादा वीडियो बड़ा नहीं है, अलाना फलाना में कुछ खींचातानी करता नहीं वीडियो को, सिंपल सा है, ब्रांडेड कफ सिरप लीजिए, ब्रांडेड दवाइयां लीजिए, और जब भी लें सीधे बोलिए भैया मेरे को आलतू फालतू नहीं चाहिए ब्रांड। अगर पैसा खर्च कर रहे हैं तो हमारा हक बनता है कि यार ब्रांड चीजें लेना, अच्छी चीजें लेना, क्योंकि ये चीजें ऐसी हैं, इसको पीने से हम ठीक होंगे, हमारी तबीयत ठीक होगी, राइट। सो गाइस आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर ये मैसेज अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें। बाकी विल मीट यू ऑन नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू सो मच।